तो हे दोस्तों, मौसम चेंज हो रहा है और मार्केट में खूब सारे आंवले आ रहे हैं जो कि सर्दी खांसी के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो आंवला को लाकर धोकर अच्छे से आप इस तरह बेक कर सकते हैं, या तो उबाल सकते हैं, या तो स्टीम कर सकते हैं, कुछ भी कर लीजिए। और उसके बाद ऐसे छोटे छोटे इनके टुकड़े हो जाएंगे और इसको कढ़ाई में डालकर हम गुड़ के साथ पकने देंगे अच्छे से, जब तक कि गुड़ इसके अंदर अच्छे से मेल्ट ना हो जाए और आंवले हमारे अच्छे से पक ना जाएं। और इनके पकने के बाद हम कूटी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे, हल्दी ऐड करेंगे, देगी मिर्च ऐड करेंगे और थोड़ा सा चाट मसाला और काला नमक चटपटे के लिए, और थोड़ा सा मीठा सौंफ और भुना हुआ जीरा। और उसके बाद कटा हुआ नींबू हम एक ऐड कर देंगे, क्योंकि आंवला का थोड़ा टेंगी फ्लेवर होता है और खट्टे के लिए हम नींबू डालेंगे। और इसे पैक करके आप 1 साल तक भी रख सकते हो।